الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی کہ تصوف کی حقیقت کیا ہے اور اس کے مقاصد کیا ہیں، صوفیزم کسے کہا جاتا ہے، اور اس فکر و اس نظریے کے اندر توحید کی حقیقت کیا ہے اور اس کا صحیح تصور کیا ہے۔ اسی سلسلے کا ایک اہم ترین مسئلہ ہے جو آج آپ کے سامنے میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ جنہیں ہم حقیقی اولیاء اللہ قرار دیتے ہیں اور جن شخصیات کو اللہ رب العزت کا سچا ولی اور دوست تصور کرتے ہیں، کیا اس منصب پر پہنچنے والے ہر شخص کے لیے کرامت کا ظہور ہونا لازمی اور ضروری ہے؟ یعنی اگر ایسے شخص سے کوئی خرق عادت کام، کوئی خلاف عادت چیز جو عام حالات میں وجود میں نہیں آتی ہے، اگر ایسی چیز ہو جائے اور اللہ رب العزت کسی انسان کو کرامت کے ذریعے سے نواز دے، تو کیا ہم صرف اسی کو ولی کہیں گے اور اللہ رب العزت کے جو نیک اور متقی پرہیزگار بندے ہیں جن کے ذریعے سے کسی خرق عادت اور خلاف عادت امور کا اظہار نہ ہو، تو ہم اسے اللہ کا ولی تسلیم کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ بات آپ کے سامنے پیش کرنے کی اس لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ بعض لوگ اور امت کا ایک بڑا طبقہ میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ سمجھتا ہے کہ ولی اللہ رب العزت کا سچا دوست وہی ہے جس سے کرامت کا ظہور ہو، اور اس لیے ہر شخص کے سلسلے میں لوگ سچی جھوٹی کرامتیں ادھر ادھر کے قصے اور واقعات سناتے رہتے ہیں اور واٹس اپ پر یہ چیزیں گردش کرتی رہتی۔ میرے سامنے سے ایسی کئی کلپس گزری ہیں جن میں اسی طرح کے جھوٹے قصے کہانیاں بعض شخصیات کی طرف ان کی نسبت کی گئی ہے اور یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ اللہ رب العزت کے سچے ولی تھے چونکہ ان سے کرامت کا ظہور ہوا ہے۔ آئیے تو سمجھتے ہیں کہ کرامت کسے کہتے ہیں، اس کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے۔ یہ عربی زبان کا لفظ ہے، کرما یکرم کرامتن،
और करुमा यक्रुमु करामत किन करामतिन के माना होते हैं किसी इंसान का बाइज्जत होना, बुजुर्ग होना, साहिब तकरीम होना, ये लुगवी माना होता है करामत का। और करामत को करामत इसीलिए कहा जाता है कि जिसके जरिए से इसका जहूर होता है वो साहिब करामत है, साहिब करामत की इससे इज्जत में इजाफा होता है, उसकी बुजुर्गी में इससे इजाफा होता है, चार चांद लगते हैं, इसलिए इसको करामत कहा जाता है। तो आइए देखते हैं कि करामत की लोगों ने क्या तारीफ की है, उलमा ने क्या लिखा है करामत के सिलसिले में। कहते हैं वल करामतु अम्रुन खारिकुन लिल आदति युजरीहि अल्लाहु वला यद वली मिन औलियाइही माउनतन लहू अला अम्रिन दीनीन औ दुनियावीन। करामत की ये इस्तलाही तारीफ है कि खिलाफ आदत चीज और बात को करामत कहा जाता है, और ये खिलाफ आदत चीज जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नेक बंदों में से किसी बंदे के जरिए से जारी करता है। किस लिए? ताकि किसी दीनी और दुनियावी मामले में उस बंदे की मदद की जा सके। ये करामत की तारीफ की जाती है। तो करामत का ताल्लुक एक खरक़े आदत अम्र से है, खिलाफ आदत चीज से है। अगर मैं मिसाल के जरिए से आपको समझा सकूं तो कहा जा सकता है कि खिलाफ आदत चीज कैसे होती है। मसलन हम जानते हैं कि आग जो हमारे घरों में जलती है, आग के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या तासीर रखी है? आग का काम क्या है? आग का काम है जलाने का। आप उसमें हाथ डालेंगे उससे आपका हाथ जल जाएगा। किसी इंसान को आग के अंदर डाल दिया जाए तो वो इंसान जलकर खत्म हो जाएगा। ये आग की तासीर है, इसीलिए हम उसके ऊपर खाना बनाते हैं और बहुत सारे इस तरह के काम अंजाम देते हैं। इसकी तासीर जलाने की है, गर्म करने की है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये आम कानून है, दस्तूर है कि आग जलाती है। लेकिन वही अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसने आग के अंदर ये तासीर रखी है उसकी ये तासीर खत्म भी कर सकता है, और इसकी मिसालें भी मिलती हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के लोगों ने तौहीद के जुर्म में आग के बड़े अंबार में डाल दिया, आग के बड़े अलाव में उनको डाल दिया गया, लेकिन आग ने उनको नहीं जलाया। आग उनके लिए गुले गुलजार बन गई, कोई तकलीफ और कोई परेशानी आग को नहीं पहुंची। तो एक कानून तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का यह है कि आग जलाती है। वही अल्लाह रब्बुल इज्जत जो हर चीज पर कुदरत रखता है वो इस आग की इस सलाहियत को खत्म भी कर सकता है, और इसका जहूर किसी अपने नेक बंदे के ताल्लुक से कर सकता है। किसी मुत्तकी परहेजगार बंदे को दुश्मनों ने पकड़ लिया हो और वो उसको बांधकर आग में फेंक कर जलाना चाहते हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ये भी कर सकता है कि आग में उसको डाला जाए लेकिन उसको लोग जला न सके। मारने की हजार हाँ कोशिश करें, उसको मिटाने की कोशिश करें, उसकी जान लेने की कोशिश करें, लेकिन मिटा नहीं सकते, उसकी जान नहीं ले सकते। कोई भी हालात हो, किसी भी तरह के हालात हो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक तो आम कानून है और अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक स्पेशल कानून कह सकते हैं आप, एक आर्डर है कि वो अपने जिस नेक बंदे के जरिए से अपनी कुदरत का इजहार करना चाहे तो कर सकता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये करामत आखिर इसकी तस्दीक हमें करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए? हम तलबा को अकीदे की किताबों में और अकीदे के बाब में ये बात पढ़ाते हैं। मुस्तकिल किताबें मुकर्रर हैं, हमारे इब्न तैमिया की मशहूर किताब है, उसका एक इक्तिबास में आपके सामने रखता हूं। कहते हैं अहले सुन्नत वल जमात के उसूलों में से ये बात है, यानी ये अकीदे की बात है। क्या है? अत्तस्दीक बे करामातिल औलिया वमा युजरी अल्लाह वला अयदीहिम मिन खवारिकिल आदात फी अनवाइल उलूम।
कि हमें और आपको एक मुसलमान को औलिया अल्लाह की करामात की तस्दीक करनी चाहिए, यकीन होना चाहिए, ईमान होना चाहिए। यह भी हमारे ईमान का एक हिस्सा है। जिस करामत को अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नेक बंदों के जरिए से जाहिर करता है, और ये खरके आदात उमूर हैं जिनका जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं से ताल्लुक होता है। और उसके बाद कहते हैं कि कल मासूर अंसालिफिल उमम, जैसा कि कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पिछली उम्मतों के कुछ हादसात कुछ वाकियात जिक्र फरमाए हैं इस ताल्लुक से। सूरह काफ अभी जिक्र आएगा, सूरह काफ के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने कुछ नेक बंदों की कुछ नौजवानों की करामत का तज़किरा फरमाया है। और इसी तरीके से इस उम्मत के जो अव्वलीन लोग थे, सहाबा हो, ताबईन हो, अतबाए ताबईन हो, अइम्मा मुस्तहिदीन हो, उनके बाद के लोग हों, उनके जरिए से भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करामत का इजहार फरमाया है। और ये मसला और ये करामत कयामत तक मौजूद रहेगी। ये ईमान का मसला है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नेक बंदों के जरिए से खरके आदत उमूर का इजहार फरमाता रहेगा। तो इसकी मशरूयत और इसके अकीदे के सिलसिले में, इस पर यकीन करने के सिलसिले में हमें कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। कुरान से भी ये चीज साबित है, अल्लाह के रसूल की सुन्नत से भी ये साबित है। और हम कभी कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत दिखा देता है, अपनी निगाहों से भी देख लेते हैं। जो सूरत मौजूदा सूरत हाल है उसमें भी इस तरह के हादसात वाकियात होते रहते हैं। तो बहरहाल अहले सुन्नत वल जमात का ये मुत्तफ़क़ा फैसला है कि हमें करामतों पर यकीन करना चाहिए। लेकिन उसके बाद अगला सवाल है कि करामत और मौजज़े में क्या फर्क है। करामत और मौजज़े में एक तो यह फर्क किया जाता है कि यही चीज अगर नबी के जरिए से इसका इजहार हो तो उसको मौजज़ा कहा जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की जानिब उंगली उठाई, चांद के दो टुकड़े हो गए, यह मौजज़ा था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और अगर यही चीज अल्लाह ताला अपने बंदों में, नेक बंदों में से नबी के अलावा किसी और के जरिए से जाहिर करे तो उसको करामत कहा जाता है। और दूसरा फर्क मौजज़े और करामत के दरमियान यह है कि साहिब मौजज़ा नबी, जिसे मौजज़ा दिया गया है, वो किस लिए दिया गया है? ताकि वो दावा करे कि मैं, ये मौजज़ा मेरे नबी होने की दलील है, अलामत है, पहचान है, मैं अल्लाह का नबी हूं, रसूल हूं। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को मौजज़ा दिया गया, बहुत सारे मौजज़ा दिए गए, समंदर में लाठी मारी और समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो गया, ये मौजज़ा था अल्लाह रब्बुल इज्जत का। आप हजार दफा लाठी मारे तो कुछ नहीं होने वाला है, या हो सकता है कोई अल्लाह का नेक बंदा ऐसा हो, लेकिन अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को यह मौजज़ा अता फरमाया, पूरी कौम को इस तरीके से बचा लिया, दुश्मन को, अल्लाह को बर्बाद कर दिया। तो नबी को यह दावा करने के लिए कि वो कहे कि मैं अल्लाह का नबी हूं, रसूल हूं, इसलिए अल्लाह ताला अता करता है। लेकिन करामत अल्लाह ताला इसलिए अता नहीं करता है कि कोई शख्स दावा करे कि मैं अल्लाह का सच्चा वली हूं, इसकी इजाजत नहीं है दावा करने की। वो कहे कि मेरे जरिए से इस करामत का जुहूर हुआ है, दावा करे। हम इस तरह की बहुत सारी करामतें सुनते रहते हैं कि फला बुजुर्ग जाहो जलाल में आ गए, जोश में आ गए, उन्होंने कसम खाई, उन्होंने ऐसा किया और तालाब का सारा पानी उनके प्याले में आ इकट्ठा हो गया, या दरिया का सारा पानी उनके प्याले में आ गया, उनके कशकोल में आ गया। इस तरह की चीजें हम सुनते रहते हैं कि उन्होंने अपनी मर्जी से, अपने इरादे से, अपनी चाहत से इस बात का इजहार कर दिया कि मैं अल्लाह का सच्चा वली हूं। यह कोई दावा नहीं कर सकता है, किसी के लिए यह हक नहीं पहुंचता है कि वो करामत के जोर का दावा करे। आइए अगला मसला देखते हैं कि आखिर इस करामत की हिकमत क्या है, फलसफा क्या है। आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नेक बंदों के जरिए से जो आम मामूल से हटकर जो उमूर है उनका इजहार क्यों फरमाता है। उलमा ने बहुत सारी हिकमतें लिखी हैं, उनमें से मुख्तसर तौर पर मैं कहूं तो जो मकसद अल्लाह रब्बुल इज्जत का मौजज़े से है, मौजज़े का जुहूर किस लिए होता है? अल्लाह ताला अपनी कुदरत का इजहार करना चाहता है कि आम हालात में हम जिस चीज को महाल समझते हैं, नामुमकिन समझते हैं, अल्लाह ताला के लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है।
गर्मी का मौसम है वो इसमें सर्दी कर सकता है, सर्दी के मौसम में गर्मी कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत से कोई चीज बाहर नहीं हो सकती। ये इजहार करने के लिए बंदों को ये बात समझनी होगी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक आम दस्तूर है, आम कानून है, और उसका एक खास निजाम भी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का चाहे तो उसके उल्टा कर सकता है। ये अपनी कुदरत का इजहार करने के लिए आपने सूरह कहफ कुरान में पढ़ी होगी। सूरह कहफ के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चंद नौजवानों का तस्करा फरमाया है जिन्होंने अपने दीन को, अपने ईमान को बचाने के लिए कहां पनाह ली थी, एक गार के अंदर पनाह ली थी। आप सोचिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके ऊपर 309 साल तक नींद तारी कर दी। 309 साल तक वो सोते रहे और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके बाद उनको बेदार किया है। क्या आम हालात में ऐसा मुमकिन है कि 300 साल तक किसी के ऊपर नींद तारी हो जाए, उसका जिस्म बाकी बचेगा, वो जिंदा रहेगा? मुमकिन ही नहीं, तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 309 साल तक लोगों को जिंदा रखा और उसके बाद उठाया। ये करामत थी उनके लिए। और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को अपने इनाम से, एहसान से नवाजना चाहता है, कुछ इनाम देना चाहता है किसी बंदे को, यह भी एक मकसद है। जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मरियम बिनते इमरान, हजरत मरियम को नवाजा, किस चीज से नवाजा था? हजरत मरियम इबादत खाने में रहा करती थी और वहां जकरिया अलैहिस्सलाम के अलावा जो उनके या तो कहा जाता है चचाजात भाई थे या खाला के शौहर थे यानी खालू थे, बहरहाल जो भी रिश्ता रहा हो, और किसी को उनके इबादत खाने में जाने की इजाजत नहीं थी। हजरत मरियम जहां जिस कमरे में इबादत किया करती थी, हजरत जकरिया उनके लिए खाना पहुंचाया करते थे, खाना लेकर जाते थे, देखते हैं कि जो खाना वो लेकर गए उसके अलावा उनके पास क्या है, मुख्तलिफ किस्म के खाने पीने की चीजें रखी हुई। लिहाजा कुरान ने जिक्र किया अन्ना लेके आ जाइए, कहां से तुम्हें ये चीजें आती हैं? कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां से आती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन चीजों से नवाजता है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान है, इकराम है। कुछ बंदों को अल्लाह ताला ऐसे भी नवाजता है। और हमने इस्लामी तारीख के अंदर सही बुखारी की रिवायत है, लंबी रिवायत, लंबा वाकया है, खुबैब इब्ने अदी मशहूर सहाबी है, मुशरिकीन ने इनको गिरफ्तार कर लिया और एक मुशरिक के घर में उनको कत्ल करने के लिए मुकय्यद किया गया। उस घर की खातून ने इस बात की शहादत दी कि मैंने आज तक इससे बेहतरीन कैदी नहीं देखा अपनी जिंदगी में। क्या मामला है कैदी के साथ? कहा कि मैं देखती हूं हम जो खाना देते हैं इसको जीने के लिए जितना दे सकते हैं उसके अलावा मैंने इसको देखा है। वो खातून कहती है कि ये अंगूर खा रहा है, जबकि उस वक्त अंगूर का मौसम भी नहीं था, दूर दूर तक अंगूर मौजूद नहीं था, लेकिन वो अंगूर कहां से आ रहे थे? अल्लाह रब्बुल इज्जत नवाज रहा था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने कुछ बंदों को ऐसे हालात में नवाजता है, अपनी रोजी से इनाम देना चाहता है, ये उसका मकसद है अल्लाह रब्बुल इज्जत का। और भी एक इनाम करामत का ये भी उलमा ने जिक्र किया है कि अल्लाह ताला दुनिया में अपने बंदे को यह बताना चाहता है कि आखिरत में उसका अच्छा अंजाम होगा, आखिरत की खुशखबरी दुनिया में देना चाहता है। अगरचे दुनिया की जिंदगी में तकलीफ से वो रहा हो, तकलीफ और परेशानियों की जिंदगी गुजार रहा है, लोग उसको सता रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, इजा पहुंचा रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला खुशखबरी सुनाना चाहता है कि अल्लाह ताला के तुम्हारा अंजाम अच्छा होगा। बहुत सारे एहसानात हैं इसके जिम्न में, लेकिन यहां पर एक बात ये मैं जिक्र करता चलूं, ये सच्ची करामतें थीं जिनका जिक्र कुरान में है, जिनका जिक्र हदीसों के अंदर है, जो मिसालें मैंने आपके सामने रखी हैं। लेकिन हमारे समाज और मुआशरे में झूठे दावेदार भी करामतों के मिल जाएंगे, आपको मिलते हैं, वो भी दावा करते हैं कि हम भी अल्लाह के सच्चे वली हैं, लेकिन दीन और शरीयत से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। सूफिया के जो गुमराह कुन अकाइद हैं, जो गुमराह कुन सिलसिले हैं, इबादत और जिक्र के जो तरीके हैं, वो लोग भी दावा करते हैं कि हम भी अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, कुतुब हैं, अब्दाल हैं, और न जाने क्या क्या अपने आप को अलकाब देते हैं।
और वो भी इस तरह के मामलात करके दिखाते हैं लोगों को, आग में कूद जाते हैं और आग उनको नहीं जलाती। ऐसे हादसात भी हुए। इब्ने तैमिया ने जिक्र किया है कि बाज गुमराह कुन सूफिया अपने जिस्म पर मेंढक की चर्बी लगाकर और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं केमिकल लगाकर आग में कूद जाते थे और लोगों को यह यकीन दिलाते थे कि हाँ अल्लाह ताला के सच्चे वली हैं। कोई आपको हवा के अंदर उड़ता हुआ दिखाई दे सकता है, पानी पर चलता हुआ दिखाई दे सकता है, वो भी कहेगा कि मैं भी अल्लाह का वली हूं। आप पानी पर नहीं चल सकते, आप हवा में नहीं उड़ सकते, लेकिन हमारे पास शरीयत ने एक पैमाना दिया है, एक मेयार दिया है। वो क्या है? वो ईमान और तकवे का पैमाना है। अगर कोई शख्स साहिब ईमान है, साहिब तकवा है, तब तो हम तस्दीक करेंगे ये सच्ची करामत है, वरना उसकी तस्दीक नहीं करेंगे। और जो अपने आप को आपने देखा होगा मुहर्रम के महीने में आग के अंगारों पर चल के दिखाते हैं, आग उनको नहीं जलाती है, अंगारों पर मातम करते हैं। ये लोग सहाबा को गालियां देते हैं, उम्मातुल मोमिनीन को गालियां देते हैं, तो आप सोच सकते हैं जो सहाबा को गालियां दे, उम्मातुल मोमिनीन को बुरा भला कहे मिंबरों में मेराब से और आम मजलिसों में, क्या वो अल्लाह का वली हो सकता है, अल्लाह का दोस्त हो सकता है? अगरचे वो अंगारों पर चलता हो, हवा में उड़ता हो, आसमान में उड़ता हो, समंदर में चलता हो, लेकिन अल्लाह का वली नहीं हो सकता। ये शैतानी अहवाल है, शैतान ने ऐसे लोगों को गुमराह किया हुआ है। आइए, उलमा ने करामत के लिए कुछ शराइत जिक्र किए, कुछ जाब्ते जिक्र किए हैं, मैं वो भी जिक्र कर दूं सरसरी तौर से। तो दो जाब्ते जिनका ताल्लुक साहिब करामत से है और दो उसूल ऐसे जिनका ताल्लुक फी नफसे ही करामत से है। साहिब करामत को पहली शर्त यह है कि यकूना साहिब हुआ मोमिनन मुत्तकियन, जिसके जरिए से अल्लाह ताला इस चीज को जाहिर कर रहा है वो मुत्तकी होना चाहिए, परहेजगार होना चाहिए। और मशहूर आया तफसील से मैं सिलसिले में गुफ्तगू कर चुका हूं, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। साहिब करामत साहिब ईमान साहिब तकवा हो, पहली शर्त, पहला ज़ाब्ता। दूसरा यह कि अल्लाह यद्दईया साहिबुल करामत अल विलाया, करामत का इजहार जिसके जरिए से हो रहा है वो ये दावा ना करे कि मैं अल्लाह का वली हूं, मैं बहुत परहेजगार मुत्तकी इंसान हूं, दावा न करे। इसलिए कि इसका ताल्लुक दो जहत से, एक तो अल्लाह ताला के फिल से, दूसरे बंदे के फिल से। हम जो इबादत करते हैं और जो इताअत करते हैं, हमें पता नहीं अल्लाह ताला कबूल फरमा रहा है या नहीं कबूल फरमा रहा है, हमारी ये इबादत कबूल हुई है या नहीं हुई है। इसलिए कोई ऐसा शख्स नहीं हो सकता जो ये दावा करे कि मैं सबसे बड़ा मुत्तकी परहेजगार इंसान हूं, अल्लाह का वली हूं, अल्लाह का दोस्त हूं। इसलिए लोगों को अपने आमाल पर, अच्छे नेकियों पर गुरूर और घमंड कतान नहीं होना चाहिए। आप कितनी ही इबादत करते हो, कभी ये गुरूर और गर्रा नहीं आना चाहिए कि मैं सबसे बड़ा मुत्तकी परहेजगार इंसान हूं, अल्लाह का वली हूं। और दूसरी बात यह कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद भी फरमा दिया है, फला तुज़क्कू अन्फुसकुम व आलमु बिमन इत्तक़ा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर शख्स को अच्छी तरह से जानता है, कौन मुत्तकी है, कौन मुत्तकी नहीं है, कौन परहेजगार है, कौन नहीं है। इसलिए कहा कि फला तुज़क्कू अन्फुसकुम, अपनी तारीफ खुद ना करो, अपनी तारीफ अपने आप ना करो। ये दूसरे लोग समझे कि आप कैसे हैं, लेकिन अपने मुंह से अपनी तारीफ आपके लिए मुनासिब नहीं है। तीसरी शर्त इसका ताल्लुक फी नफ्स ही करामत से है कि करामत जो बयान किया जा रहा है, जो हादसा, जो वाकया, खिलाफ आदत जो बात कही जा रही है, वो किसी वाजिब के तर्क का सबब न बनती हो। और उलमा ने मिसाल लिखी है उसकी, हो सकता है कि एक जिन, जो काफिर जिन है या शैतान है जो भी है, वो किसी इंसान को उठाकर अरफा की रात को मैदान अरफात में ले जाए, पहुंचा दे और लोगों के साथ वहां हज करा के फिर से उसके मुल्क, उसके इलाके में ले आए। हो सकता है ऐसा किसी को कोई काफिर जिन उठाकर ले जाए? लिहाजा ये समझना होगा कि ना तो वो मीकात गया, ना उसने एहराम बांधा। वो बयान करता है, कहता है कि मैं हज करके आया हूं, किसी ने नहीं देखा है कि नहीं? वहां लोगों ने उसको देखा है जिनके साथ उसने हज किया है, वो गवाही दे रहे हैं।
लेकिन ना तो मीकात गया ना उसने एहराम बांधा। यह शैतानी अमल हो सकता है लेकिन अल्लाह ताला की इबादत नहीं हो सकती है, याद रख। दूसरी शर्त इसके लिए यह है कि कोई करामत यह दीन और शरीयत के किसी हुक्म के खिलाफ ना हो। यह बात जो कह रहा है बंदा वो दीन और शरीयत के खिलाफ ना हो। और मैंने इससे पहले जिक्र किया था बायजीद बिस्तामी जिनको लोग अल्लाह का वली कहते हैं, और अल्लाह करे कि ये करामत जो मैंने जिक्र की थी उनकी झूठी हो, उनकी तरफ इसकी निस्बत सही ना हो। हज को जा रहे थे, रास्ते में कोई कुतुब मिल गए और उन्होंने उनको सर्टिफिकेट दे दिया कि तुम्हें हज करने की जरूरत नहीं है, वापस जाओ, तुम्हें तो अल्लाह का दीदार हो गया, अल्लाह के वली को तुमने देख लिया तो तुमको अल्लाह का दीदार हो गया है, तुम्हें हज करने की जरूरत नहीं है। उनको जो इनाम दिया गया था वो क्या था? हराम चीजें, ये तुम्हारा मिनहाज है, आज से सारी हराम चीजें तुम्हारे लिए जायज और दुरुस्त है। मैं ये कहूंगा कि जिससे उनकी मुलाकात हुई थी ये कोई वली और कुतुब नहीं था, अल्लाह का नेक बंदा नहीं था, ये कौन था? ये इबलीस था, ये शैतान था। अगर इस हादसे को सही मान लिया जाए जिससे उनकी मुलाकात हुई, उसने कहा कि दीन और शरीयत की सारी तकालीफ तुमसे उठा ली गए हैं, अब तुम्हें दीन पर चलने की जरूरत नहीं है, ये अल्लाह का वली नहीं हो सकता है। लिहाजा हमें ऐसे लोगों की तस्दीक नहीं करनी है। आइए एक हादसा, एक वाकया इब्ने तैमिया ने जिक्र किया है फतावा जिल्द नंबर 1 और सफा 172 पर। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने एक हादसा, एक वाकया जिक्र किया है, किसके ताल्लुक से? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से, जिनकी वजह से यह गुफ्तगू शुरू की गई थी, उनका एक वाकया जिक्र किया है। क्या है वो वाकया? कहते हैं युहकान अब्दुल कादिर जिलानी अन्नहु आतिशा आतिशन शदीदन। अब्दुल कादिर जिलानी के सिलसिले में यह बयान किया जाता है कि उन्हें सख्त प्यास लगी, शदीद प्यास लगी। फैजा सहाबतुन कद अकबलत वअमतरत अलैह शिबह रज़ाज़। तो यकायक देखते हैं कि एक बदले का टुकड़ा आता है और उससे हल्की हल्की सी बारिश होने लगती है उस बदले के टुकड़े से। हत्ता शरीबा, तो अब्दुल कादिर जिलानी ने उससे फायदा उठाया, प्यास लगी तो उससे पानी पिया, अपनी प्यास बुझाई। सुम्मा नूदिया मिन सहाबतिन, फिर उसके बाद क्या है, उस बदली से आवाज आती है। क्या आवाज आती है? या अब्दुल कादिर अना रब्बुका वकद अहललतु लकल मुहर्रमात। उस बदली से आवाज आती है कि मैं अब्दुल कादिर, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैं तुम्हारा रब हूं और आज से मैंने जो चीजें तुम्हारे ऊपर हराम थी वो हलाल कर दी हैं, वो जायज कर दी हैं। ये आवाज आती है उस बदली के टुकड़े से। उसके बाद कहते हैं फकाल अलहु अब्दुल कादिर। तो आप सोचिए कि अगर किसी को गैबी आवाज आए, अगर हमारे जमाने का कोई ऐसा इंसान होता तो क्या होता? वो तो ये समझता कि हाँ आज ही से मुझे विलायत का सर्टिफिकेट मिल गया है, अल्लाह का वली हो गया हूं, विलायत के दर्जे पर पहुंच गया हूं, इसलिए कि गैबी आवाज आसमान से आ रही है कि आज से तुम्हें शरीयत पर अमल करने की इजाजत नहीं है, जो चाहे करो। लेकिन आप समझिए अब्दुल कादिर जिलानी, इसमें कोई शुबा नहीं है कि इंसान होने के नाते कुछ लफ्ज़ कुछ गलतियां इनकी भी हैं, अगर वो सही हैं इनकी उनकी निस्बत अगर इनकी जानिब सही है, लेकिन अल्लाह के वली ऐसे होते हैं। क्या कहा अब्दुल कादिर ने यह सुनने के बाद? कहते हैं इज़हब या लाइन, कहा कि मर्दूद तू यहां से चला जा। फज महल्लति सहाबतु, लिहाजा वो बदली का टुकड़ा था वो आनन फानन खत्म हो गया। उसके बाद कहते हैं वान इबलीस काला लहु बादा ज़ालिक, और उसके बाद इबलीस ने, शैतान ने अब्दुल कादिर से कहा या अब्दुल कादिर نجوت مني بفقهك في دينك وعلمك وبمنازلاتك لا شك فيها وليك। उसके बाद आवाज आती है, शैतान कहता है अब्दुल कादिर से कि अब्दुल कादिर कहा نجوت مني, तुम मुझसे नजात पा गए, मैं तुमको गुमराह नहीं कर सका। किस चीज से नजात मिली है? कहा दीन की जो फहम तुमको हासिल है, दीन का जो इल्म हासिल है, दीन की जो मारफत हासिल है, और तुम्हारा जो इल्मी कारनामा है और इल्मी जो जंग है तुम्हारी, उसके जरिए से तुम क्या है, मेरे गुमराही से नजात पा गए हो। ला शक कफी हवाले का, और अल्लाह के तुम एक नेक इंसान हो, अच्छे हो, अल्लाह दोस्त इंसान हो, इसमें कोई शक शुबा
मुझे अब नहीं रह गया है। और उसके बाद इबलीस कहता है लकद फतंतु बिहाज़ी अल-क़िस्सत 70 रजुलन, मैं इसी तरह के हादसे के जरिए से 70 लोगों को गुमराह कर चुका हूं। यही बात कहकर कि आज से तुम्हारे ऊपर शरीयत के जितने आकाम हैं वो उठा लिए गए, अब तुम्हें शरीयत पर चलने की जरूरत नहीं है। उसके बाद इब्ने तैमिया ने जिक्र किया है कि अब्दुल कादिर से पूछा गया फकील अली अब्दुल कादिर कैफा अरफ्ता अन्नहु शैतान, कि ये जो आवाज आई गैबी आवाज थी, आपने कैसे पहचाना कि ये इबलीस की आवाज है, शैतान की आवाज है, गुमराह करना चाहता है, कैसे मालूम हुआ आपको? जो है आइए जवाब सुनिए शेख अब्दुल कादिर जिलानी का। काला बिकौलिही ली अहललतु लका मा हर्रमतु वला गैरिका, कहा कि जब उसने ये बात कही कि मैंने जो चीजें तुम पर हराम की है वो तुम्हारे लिए हलाल हो गई है, दूसरों के लिए हराम है लेकिन तुम्हारे लिए हराम नहीं है, जब उसने ये बात कही तो मुझे ये इल्म हो गया कि ये इबलीस है, शैतान है। कहा वक़द आलिम तो अन्ना शरीयत मुहम्मद ला तुनसखु वला तुबद्दल, जबकि मैं जानता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत ये अब मनसूख नहीं होगी, ना इसमें कोई तब्दीली मुमकिन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शरीयत जो दीन लेकर आए, किसी को इख्तियार नहीं होता है कि उसका कोई एक हुक्म खत्म कर दे या अपनी तरफ से उसमें कुछ इजाफा कर दे, किसी को यह हक नहीं पहुंचता है। और अगर गुमराह सूफियों की तारीख आप पढ़ेंगे, उनकी जिंदगी देखेंगे, तो उनके या तो यही चीजें मौजूद है कि वो शरीयत को खातिर ही में नहीं लाते हैं, और उनकी जो शरीयत है उसका नाम भी अलग है। माफ फरमाइएगा, उसका नाम क्या है? उसका नाम तरीकत है। उनकी जो शरीयत है वो तरीकत उसको कहा जाता है। अल्लाह के रसूल जो दीन जो शरीयत लेकर आए उसका नाम शरीयत मुहम्मदी है, लेकिन उनके यहाँ जो दीन है जो शरीयत है वो क्या है? उसको तरीकत का नाम दिया जाता है। तो अब्दुल कादिर जिलानी को ये बात मालूम थी कि कोई चीज मनसूख नहीं हो सकती है। दूसरी वजह उन्होंने जिक्र किया वली अन्नहु काल अना रब्बुक, उसने कहा था कि मैं तेरा रब हूं। वलम यकुल वलम यक़दिर अन यक़ूला अनल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला अना, वो ये नहीं कह सका और वो नहीं कह सकता था कि मैं तुम्हारा वो अल्लाह हूं जिसके अलावा कोई बरहक माबूद नहीं। रब का लफ्ज उसने इस्तेमाल किया था लेकिन उसने अपने आप को अल्लाह नहीं कहा, इतनी जुरत नहीं कर सका। लिहाजा अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इल्म के जरिए से उसको उसकी गुमराही से बच गए। इसलिए कौल, अगरचे हदीस के तौर पर भी ये बात पेश की जाती है, सही सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल की तरफ निस्बत की जाती है लेकिन सही नहीं है हदीस के तौर पर, लेकिन बात सलफ का ये कौल है। क्या है? कहा कि लफकीहुन वाहिदुन अलश्शैतान अशद्दु मिन अल्फ आबिदिन, एक फकीह दीन और शरीयत का एक आलिम शैतान के लिए उसको गुमराह करना इंतहाई मुश्किल काम है, लेकिन वो 1000 जाहिल इबादत गुजारों को आसानी से गुमराह कर सकता है। 1000 जाहिल इबादत गुजार है, शैतान उनको गुमराह आसानी से कर सकता है, लेकिन एक दीन और शरीयत के आलिम को गुमराह करना शैतान के लिए आसान काम नहीं है। लिहाजा इबलीस के वार से बचने के लिए आपसे मैं ये गुजारिश करूंगा, और गुमराहियों से बचने के लिए हमारे समाज और मुआशरे में भी बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो लोगों को गुमराह करते रहते हैं और ये इबलीसी हथकंडों में फंसाते रहते हैं, उनके वार से बचने के लिए जो हम इबादत करते हैं पहले हमें इल्म होना चाहिए कि इस इबादत का तरीका क्या है, सुन्नत रसूल क्या है और इसके उसूल क्या है, कवायद क्या है, जाब्ते क्या है, इल्म की बुनियाद पर हम इबादत करें हमको मालूम होना चाहिए, सुनी सुनाई बातों से नहीं। और दूसरी गुजारिश करूंगा मैं मुसलमानों से कि उनके अंदर इतनी तमीज होनी चाहिए वो तफरीक कर सकें, तमीज कर सकें कि सही माना में अल्लाह ताला का सच्चा वली कौन है, और जो विलायत के झूठे दावेदार हैं उनको पहचान सके। ऐसे लोग भी हमारे यहां मौजूद हैं जो विलायत के झूठे दावेदार हैं, हर रोज दीन और शरीयत की मुखालफत करते हैं,
और उनकी इबादत और जिक्र का जो तरीका है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से बिल्कुल मुख्तलिफ है, कोई मुनासबत ही नहीं है। और मैं एक छोटी सी मिसाल आपके सामने जिक्र करता हूं, लोग जिक्र का लोग जिक्र इलाही कहते हैं, इसको कहते हैं हु हु हु। ये क्या है हु? या कुछ लोग अल्लाह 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 वही है, अल्लाह वही है, अल्लाह वही है। क्या है अल्लाह वही है? क्या होता है ये? ये अल्लाह का जिक्र है, ये अल्लाह की तारीफ है, अल्लाह की हम्द सना है। हमारे नबी ने, हम इतनी दुआओं की किताबें पढ़ते हैं, हदीस की किताबें पढ़ते हैं, कहीं अल्लाह के रसूल ने जिक्र का ये तरीका हमको बतलाया है? और अफसोस होता है कि अच्छे पढ़े लिखे लोग भी इस तरह की क्लिप्स, इस तरह की नातें, इस तरह की मनकबतें बेचते रहते हैं व्हाट्सएप पर। अल्लाह अल्लाह के नाम से एक मशहूर मनकबत है, और वो भी किसी खातून की आवाज में सुनाई जाती है। वो खातून को तो छोड़ दीजिए, लेकिन इसको समझिए कि अल्लाह अल्लाह वही है। क्या अल्लाह वही है? क्या मतलब इसका होता है? कुरान ने कहा सूरह इखलास में, अल्लाह समद का है, अल्लाह समद है, अल्लाह अहद है कि नहीं? वो अल्लाह है। इस तरह से अल्लाह का जिक्र किया जाता है, लेकिन अफसोस होता है कि हम इसी तरह के जिक्र में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए। और उम्मीद करता हूं कि शायद इस सिलसिले की ये आखिरी बात थी। आप, हो सकता है कि आपके सब्र का इम्तिहान बहुत ज्यादा हो गया है। अल्लाह के वली और सूफी और कौन है, ये क्या है, इनके सिलसिले में मैंने लंबी गुफ्तगू आपसे की है, और वो इसलिए की गई है कि हो सकता है कि आइंदा इस तरह की बात कहने का मौका आए या ना आए। और अभी और भी बातें कही जा सकती थीं, लेकिन चूंकि आप लोग काफी अरसे से सुनते आए हैं और काफी सब्र किया है, अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फरमाए और हमारे इस सब्र पर अल्लाह ताला हमें अजर सवाब से नवाजे। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।